चुप सिरप एक खांसी की दवा है जिसका इस्तेमाल सूखी खांसी और एलर्जी से होने वाली खांसी में किया जाता है। यह गले में होने वाली जलन और बार बार खांसने की समस्या को कम करने में मदद करती है, जिससे मरीज को आराम मिलता है और नींद भी बेहतर मिलती है। इस दवा को लेने से कुछ लोगों को हल्की नींद आना, चक्कर आना, मुंह सूखना, मितली महसूस हो सकती है। इसलिए इसे लेने के बाद गाड़ी चलाने या भारी काम करने से बचना चाहिए। बच्चों, गर्भवती महिलाओं और शराब पीने वाले लोगों को चुप सिरप लेने से पहले एक बार डॉक्टर को बताना जरूरी है। कुल मिलाकर चुप सिरप खांसी से राहत देने वाली असरदार दवा है, लेकिन सही मात्रा और सही सलाह के अनुसार लेना बहुत जरूरी है। धन्यवाद।